फ्रिज लेने हैदराबाद। तो फिलहाल तो देर हो चुकी है काफ़ी ज़्यादा, और मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ अभी इस वीडियो को, क्योंकि उस टाइम पे गाड़ी में काफ़ी शोर था और मैं घर से निकलते वक्त वीडियो बनाना भूल गया था, क्योंकि बहुत जल्दी थी। तो अभी करते हैं थोड़ा सफ़र एंजॉय, और उसके बाद जब तक हैदराबाद पहुँचेंगे तब तक देखते हैं क्या हाल होता है हमारा। अच्छा गाइस, तो अभी हम यहाँ पे ट्रैफिक में फंस चुके हैं। अबू और भाई जो है वो निकल चुके हैं फ्रिज लेने, और मैं और तला भाई जो हैं यहाँ पे ट्रैफिक में फंस चुके हैं। जा रहे थे कार को पार्क करना, लेकिन यहाँ पे फंस चुके हैं ट्रैफिक में अभी। तो तेल को भगाने हैं। चला हाँ भाई। ओके गाइस, तो अभी हम आए हुए हैं यहाँ पे मैग्नम मॉल पे। जब तक अबू वाले फ्रिज ले रहे हैं तब तक हम ये मॉल घूम रहे हैं। अभी न्यू खुला है। खाली लगा पड़ा है, कोई नहीं। तो हम तो वांदे घूम रहे हैं यहाँ पे।
One eternity later. Harus ya. Pegang. आ गया फ्रिज खोली ना यार। अच्छा गाइस, तो ये है फ्रिज जो कि अभी न्यू लिया है, हायर का है। चालू भी कर दिया है, काफ़ी अच्छा चल रहा है, लेकिन बदकिस्मती से अभी लाइट नहीं है, तो अभी चलते हैं खाना खाने।